तो दोस्तों यदि आपको कॉल आने पर आवाज़ नहीं आ रही है, आपकी कॉलिंग शो हो रही है लेकिन उसमें कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है, कोई भी वाइब्रेशन नहीं आ रही है, यदि आपको इस तरह की दिक्कत हो रही है तो यहाँ पे एक DND का ऑप्शन होता है जो आपके फ़ोन में अक्सर लग जाता है, लेकिन आपको पता नहीं होता कि DND आपके फ़ोन में लग चुका है। तो ये DND यहाँ पे बंद कैसे होता है तो फ्रेंड्स वो भी मैं आपको बताता हूँ, और ये ऑन कैसे होता है वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे दो तरीके होते हैं, एक तो होता है फ़ोन की सेटिंग में जाकर के, तो मैं यहाँ पे जो सेटिंग को ओपन कर लेता हूँ अपने फ़ोन की, जैसे मैंने यहाँ पे सेटिंग ओपन कर रखी थी। इसके बाद आपको नीचे जाना है, नीचे में आपको यहाँ पे दिखाई देगा साउंड जस्ट वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे नीचे दिखाई देगा यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब, आपको इस पर क्लिक करना है और ये यहाँ पे जो आपका ऑन होता है, जब ये आपका यहाँ पे ऑन होगा तो आपके फ़ोन में इस तरीके का इंटरफेस आएगा, जैसे यहाँ पे चांद सा चमक रहा है, इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यदि आपका ये ऑन है और आपकी कॉलिंग आ रही है तो आपकी फ़ोन में बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आएगी, बिल्कुल भी वाइब्रेशन नहीं होगा, और यहाँ पे मैसेज का भी यहाँ पे कोई भी वाइब्रेशन नहीं होगा। तो इसके लिए आपको यहाँ पे इसे ऑफ करना होगा इस तरीके से। अब एक और तरीका क्या है फ्रेंड्स, आपको करना क्या है, अपने होम स्क्रीन पर ही आपको ऊपर से नीचे स्क्रॉल करना है इस तरीके से, और यहाँ पर आपको दिखाई देगा डू नॉट डिस्टर्ब, इस पर क्लिक करना है इस तरीके से, और ये आपका ऑन होगा तो आपको उसको यहाँ पे ऑफ करना होगा इस तरीके से। अब आपके पास जो भी कॉलिंग वगैरह थी वो यहाँ पे जो है आने लगेगी, यहाँ की मैसेज वगैरह जो थी वो भी यहाँ पे आने लगेंगे। तो यहाँ पे जो है इस तरीके की दो सेटिंग होती हैं, तो दोनों सेटिंग आप इस तरीके से कर सकते हैं एक सेटिंग को। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, और यदि फिर भी नहीं हुआ है तो आपको करना क्या फ्रेंड्स, आपको इसके पावर बटन है इस पर क्लिक करना है इस तरीके से, और यहाँ पे इसको स्विच ऑफ करना होगा। स्विच ऑफ करने के बाद आपको उसको फिर से रिस्टार्ट कर लेना होगा, या आप इसे ऊपर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे रिस्टार्ट हो जाएगा।